ये पतंजलि योगपीठ के द्वारा निःशुल्क दिया जाएगा सभी रोगियों को, और हमारा प्रयास होगा यहाँ 0% कैजुअलिटी हो। सईद भाई, बाबा ये बहुत अच्छी बात है, आपका जो प्रयास है बहुत सराहनीय है, हम प्रशंसा करते हैं इसकी। और एक और अच्छी बात है कि एलोपैथ और आयुर्वेद का संगम भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है। लेकिन आप हमें बाबा ये भी बताइए, क्योंकि ये तो बहुत अच्छी बात है, अगर चलिए किसी को ज़रूरत पड़ी तो आपके इस कोविड सेंटर में तुरंत पहुँच जाएगा, सारी सुविधाएं वहाँ पर हैं। लेकिन इस समय क्या है, दिल्ली एनसीआर और देश के दूसरे हिस्सों में हॉस्पिटल्स की कमी है, बेड्स की कमी है, ऑक्सीजन नहीं मिल रही, दवाइयाँ नहीं मिल रही। तो कुछ ऐसा उपचार बताइए, हम लोग बहुत डरे हुए हैं। ज़रा सा बुखार आता है लगता है कोरोना हो गया, ज़रा सी खांसी आती है, सर्दी जुकाम होता है तो लगता है कोरोना हो गया, क्या करें? और ये देखिए, उससे पहले बाबा एक सेकंड रुकिए, हम ये आपका सेंटर दिखा दें 1 मिनट। बुखार होने पर गिलोय और तुलसी का काढ़ा पिएं। हाँ, ये जरा दिखा दीजिए एक बार कोविड सेंटर आपका। जरूर। ये पूरा कोविड सेंटर है, जहां पर 150 बेड्स की व्यवस्था है, जहां पर आईसीयू की व्यवस्था है, वेंटिलेटर की व्यवस्था है। और ये एक पहला प्रयास है, जैसे आपने कहा, होलिस्टिक ट्रीटमेंट का। और इसमें पूज्य आचार्य भाषण जी ने बड़ी पहल की, यहाँ के डीएम साहब ने, यहाँ के तीर्थ सिंह जी मुख्यमंत्री जी अभी यहाँ से होकर के गए। जो आपने पूछा जी कि बुखार हो जाए तो क्या करें, गिलोय और तुलसी इसका सटीक उपाय है। ज्वरनाशक वटी, महासुदर्शन घनवटी, हमारे यहाँ सदियों से इनका प्रयोग होता था। बहुत क्रिटिकल भी फीवर है तो गिलोय, ज्वरनाशक और महासुदर्शन खाली पेट खाने के बाद त्रिभुवन, कीर्ति रस, लक्ष्मी विलास, संजीवनी, ये संजीवनी का सचमुच काम करते हैं। अब इतनी सी चीज से फीवर दूर हो जाता है, चाहे कितना ही क्रिटिकल फीवर हो। और यदि टाइफाइड का फीवर है तो मैंने बताया, खूब कला, मुनक्का और अंजीर, इनको चटनी बना करके, इनको पीस करके और इसका काढ़ा बना करके पिला देते हैं, क्रिटिकल फीवर भी दूर हो जाता है, टाइफाइड वाला भी। जी बाबा, वैसे तो हम आपकी दवाएं खूब खा रहे हैं, सभी देशवासी सब खूब खा रहे हैं। लेकिन फिर भी एक बार हमें और बताइए कि हम ऐसा क्या करें, ऐसे कौन से घरेलू नुस्खे हों हमारे जिनसे हम कोरोना के खतरे से बच सकें, कोरोना हमें ना हो, हम उसकी चपेट में ना आ पाएं। कोरोना की चपेट में ना पाए, इसके लिए सुबह खाली पेट हमने ये अणु तेल दिया हुआ है। अणु तेल या पूरा षडबिंदु तेल, अणु तेल या षडबिंदु तेल, या सुबह उठ करके सरसों का तेल नाक में डाल ले, खाली पेट श्वासारी ले ले, खाने के बाद कोरोनिल ले ले, अथवा जो है गिलोय का काढ़ा ही पी ले, गिलोय तुलसी का काढ़ा पी लें। और सबसे बड़ी बात है, भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम, उज्जाई, भ्रामरी, उद्गीत, जो ब्रीदिंग एक्सरसाइज हम सबसे बताते हैं, ये ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें। इनर स्ट्रेंथ जितनी हमारी स्ट्रोंग होगी उतना ही हम कोविड से अच्छे से लड़ पाएंगे। सईद भाई, बाबा ये भी हो रहा है आजकल कि हम लोग जा रहे हैं, बड़े बड़े टेस्ट करवा रहे हैं, सीटी स्कैन करवा रहे हैं, एक्सरेज करवा रहे हैं, डर बहुत ज़्यादा लग रहा है क्योंकि ये जो सेकेंड वेव, दूसरी लहर चल रही है बाबा स्वामी जी, उसमें मौतें भी बहुत हो रही हैं। तो इससे बचने का कोई उपाय बताइए। देखिए, अभी डॉक्टर गुलेरिया जी ने भी कहा कि ज़्यादा सीटी स्कैन कराने से बहुत भयंकर उसकी जो रेज पड़ती है हमारे फेफड़ों पर, उससे कैंसर होने की तक की संभावना है। तो इतना ज़्यादा हम क्यों सीटी स्कैन करवा रहे हैं? अरे सामान्य एक्सरे से पता चल जाता